क्योंकि तुम पानी चीनू लाइट वगैरह बंद कर दीजिए। कैप कैप कहाँ है? कैप इधर देखो, इधर कैप कहाँ है? कहाँ है कैप? कहाँ कहाँ? अब क्या लोग बताएंगे कहाँ? घर तुम्हारा, चीज तुम्हारी, तुम बताओ कहाँ है? जल्दी बताओ कैप कहाँ है? बाबू चश्मा ले लो नहीं तो भूलोगे। छोड़ के नहीं जा रहे तुम्हें, जल्दी से कैप ढूंढो, धूप है ना। नहीं मिली, रखी रहती है, समय पे नहीं मिलती। पकड़ो बाबू जरा, मैं ही देखूं। यहीं कहीं होगी, देखी कल तो देखी थी मैंने। इनका स्टाइल अलग ही चल रहा है। हेलो गाइस, वेलकम और वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस हम लोग ना हॉस्पिटल जा रहे थे चीनू को दिखाने के लिए। चीनू को ना रक्षाबंधन के एक दिन पहले इसको फीवर आ गया था। हम लोग शॉपिंग करने गए थे, वहाँ पे ही उसको आ गया था। तो फिर इन्होंने रक्षाबंधन के दिन ये गए थे उसको लेकर के दिखाने के लिए, लेकिन डॉक्टर नहीं मिले क्योंकि फेस्टिवल था ना। तो उन्होंने संडे को बोला था कि संडे को जहाँ हम जा रहे हैं उस हॉस्पिटल का नाम बता के कि वहाँ पे आइएगा, और टाइमिंग अपना बता दिया था 1-2 बजे जो भी दोपहर का। तो हम लोग खाना वाना खा के फिर रेडी हुए और हम सोचा कि लाओ चलो दिखा लेते हैं। और ये बाबू को देखिए कैप लगा दी थी क्योंकि दोपहर का टाइम है ना, 2 या 2:30 बज रहा होगा, तो धूप थी काफ़ी। और उसके बाद ना, इसके बाद बेचारा ये भी बीमार हो गया, धूप लग गई है क्या हुआ पता नहीं। फिर इनको भी सर्दी जुकाम, क्योंकि धूप और ठंडा, क्योंकि यहाँ बारिश इस बार बहुत हुई है, बहुत ज़्यादा हुई है अहमदाबाद में बारिश। तो ठंडा गर्म हो रहा है ना, इस वजह से इनको फिर से आ गया। उसके बाद ना हम लोग पहुँच गए थे इस हॉस्पिटल में। ये चले गए थे गाड़ी पार्किंग में लगाने के लिए, और हम और चीनू जा रहे थे अंदर बैठने के लिए। मिले जाओगे? वहाँ बहुत सारी आइसक्रीम भी होती है। आइसक्रीम खाओगे? मुझे स्ट्रॉबेरी। यस, चोकोबार अच्छा लगता है। अच्छा, फिर ना गाइस ये आ गए थे, चले गए थे नंबर लगवाने के लिए, मतलब चीनू का नंबर लगवाने के लिए। तो चीनू के साथ इन्होंने बाबू का भी लगवा दिया था कि दोनों को ही दिखा लेंगे साथ में। पी लिया, ये देखो वीडियो काटिंग करो। पूछा मैं दूंगी। उधर जाओ, उधर फोटो खींच देंगे, इधर से घूम के जाना, ऐसे जाओ। फिर हम लोग गाइस ये नंबर लगवा के आ गए थे ना। फिर हम लोग ऊपर आ गए डायरेक्ट, जहाँ पे डॉक्टर बैठते हैं। फिर वहाँ पे ना वेटिंग एरिया है कि वेट करना था अपना, और पेशेंट होंगे उनको देख रहे होंगे तो वेट करना था। तो उन्होंने वहाँ पे वेटिंग एरिया, तो वहाँ हम लोग बैठ गए। फिर जब हमारा नंबर आता है ना, वो हम लोग को बुला लेते, फिर दिखाते हैं हम लोग। तो ना AC चल रही थी, फ़ैन चल रहा था, इतना ठंडा लग रहा था क्योंकि पूरा बंद था ना, ठंडी लग रही थी। धीरे नहीं होगा, धीरे भी होगा, बट बेइज्जती क्या है। चीनू तो गाइस रास्ते में सो गए थे, उसके बाद से पूरा अभी तक सो रहे हैं। जब डॉक्टर को हम लोग दिखाते हैं ना अंदर रूम में, जब इनका नंबर आता है तभी ये उठते हैं डायरेक्ट, और तभी फिर आप लोग को दिखेंगे एक्टिव हो जाते हैं, फिर अपने मोड में आ जाते हैं। फिर इनकी नींद तो पूरी हो जाती है, फिर हम लोग का ही हाल बेहाल करते हैं घर जा कर के। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को, और मिलते रहेंगे हम अगले और अच्छे उसके साथ, वीडियोस के साथ, क्योंकि बहुत अच्छे फेस्टिवल आ रहे हैं। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। और पता नहीं क्या है ना, बाबू कराटे लेने लगा, फिर ये चले गए थे ना पता करने के लिए, ये और चीनू साथ में, कि कितना टाइम और लगेगा। तो वही मैं देख रही थी कब आएँगे। और ना पता नहीं क्यों बाबू ना कराटे ले रहा था, इसको पता नहीं क्या, मतलब थोड़ा सा वैसे करके बैठा था ना, मैं भी पैर ऊपर रख के बैठ गई थी थोड़ा सा रेस्ट ताकि मिल जाए, क्योंकि बाबू पूरा नीचे लटकता जा रहा था। फिर कहते हैं अच्छा मैं ले लेता हूँ थोड़ी देर। क्या बोले? 5 more minutes। बोली तो गला ऐसा है ना।
हमें दे दो। भैया सोच रहे कहाँ जाना है। चीनी बोतल ली है अपनी? वाटर हाँ। बोतल का? टांगी हुई। अच्छी लगी तो करके रखिए। ये क्या है? चलिए मुँह कहाँ पकड़े ना। बैठिए तुमको देखो मजा आ रहा है। आओ आजा भाई, आजा भाई, आओ आजा। जल्दी। आओ नाने नाने धूप है वहाँ कहाँ बैठेंगे, यही खड़े रहते ये हैं। खड़े रहो तुम। इधर आओ इधर इधर आओ देखो, देखो। इधर आओ। बाबू कम। हाँ आओ आओ आओ। ये पूरी गाड़ी है। नहीं एम्बुलेंस है चीनू, हॉस्पिटल की गाड़ी है। आओ ओ अरे वाह अरे वाह। तो गाइस अब हम लोग निकल लिए थे घर के लिए, और ना मौसम थोड़ा सा जैसे बादल आ रहे थे, फिर धूप आ रही थी, फिर बादल आ रहे थे, धूप आ रही थी। इसकी वजह से बाबू ने कैप भी नहीं लगा रहा था, तो मैंने इतना फोर्स नहीं किया कि चलो कोई बात नहीं। और हवा भी ठीक ठाक चल रही थी, हवा भी मतलब चल रही थी ठीक से। डर लग रहा था मुझे ना, कपड़े मैंने धुल के बाहर घर में फैलाए हुए थे, तो लग रहा था कि ऐसा ना हो बारिश हो, पूरी मेरी मेहनत ख़राब हो जाए। लेकिन अच्छा हुआ बारिश वारिश कुछ हुई नहीं, हम लोग टाइम पे ही पहुंच गए घर। और डॉक्टर को हम लोग दिखा चुके थे, फिर इन लोगों ने थोड़ी बहुत मस्ती की, चले गए थे गाड़ी लेने। उसके बाद फिर हम लोग निकल लिए। आगे का वीडियो आप लोग को जो होगा वो देखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत जो मैंने रिकॉर्ड किया हुआ है। और ब्लॉग अच्छा लगे ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में। इधर ना गाइस मुझे भी नींद आ रही थी इतनी तेज़ से, ऐसा लग रहा था बस सो जाऊं। ठंडी ठंडी हवा लग रही थी ना, तो ऐसा लग रहा था आंखें बंद हो रही हैं, बस नींद आई हुई है। क्योंकि मैं ना दोपहर में सोती हूँ, जो लोग सोते हैं उनको पता होगा कि जो लोग मतलब टाइम से सो जाते हैं ना उनको नींद आती है। फिर हम लोग पहुँच गए थे घर, ये लॉक वॉक खोल रहे हैं। और बच्चे देखिए बाहर ने, इन लोग को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि बाहर रहना, बस जैसे ही गेट के पास खड़े हैं कि अंदर चले। दवा अंदर, दवा गाड़ी में, कपड़े उतार लेते बाहर से। अरे कहीं मौसम वो हो गया तो फिर चल पियो पियो दवा, दो पियो पियो दो पियो। पीना नहीं है, नौटंकी आ रही बस। गाइस जा रही हूँ अब मैं इनको दवा देने के लिए, क्योंकि इनको है फीवर। और कितनी दवाइयाँ दी है, ला बताऊँ डॉक्टर ने कितनी दवा दी है। डॉक्टर साहब दवाई दिखाओ। एक ये लिए हैं, दो, कितनी सारी देनी है अभी? 3 4 एक है क्या नाम, कौन सी है? 4 दवा। ओपीडी सिरप, मैक्सिकाइन, सीवी मैनकाइंड। एक मिनट देखो कौन सी, पहले वो जो वो है ना सस्पेंशन टाइप की होगी ना? हाँ ये सस्पेंशन होगा ये। मॉक्सिकाइन। मॉक्सिकाइन सीवी ये देनी है ट्वाइस अ डे। नहीं 3 3.5 है मतलब। ट्वाइस अ डे मजा आ रहा है मुझे, ढोलक 2.5 बजाने। ml। कुछ भी नहीं करा। चलो दवा पियो। ये अच्छी होती है, कुछ भी रहती है। ये गधा अरे गधा क्या कर लेता है, मुझे गिरा दिया। गिरा दिया। इधर तुमने मेरे बहुत मारा था आज। गिरा जा। पढ़ लो, बड़े पढ़ा लिखा हो। हार ना दे बाकी तो। अरे इसको वो करिए, क्या खोलिए। वो मेरे कान पे रखो। अरे हार दिया?
क्या हुआ? खांसी कैसे आती है? कैसे आती खांसी? अब निन्नी आई है, तुम तो सो चुके हो। आपको शादी करनी है हैं? तो कर लो। किसको शादी करनी है? मम्मा को, मम्मा तुम्हें शादी करनी क्या? शादी करना तो आप मिल जाओ। मम्मा को शादी करा दे क्या? मम्मा को तो खुश शादी करनी है। आपको हम देखेगा कितना खुश हो रहे हैं मेरी शादी कराने के। मेरा बेटा बेटा तो निन्नी कर चुका है, तो क्यों चिल्ला रहा है? कैमरे को देख के इतना क्यूट बच्चों, इतना क्यूट ये है नहीं। क्या? अब ये मूवी देखना अच्छी लग रही है। मतलब कुछ मूवी यार ठीक नहीं होती, बहुत बंदा। ठीक है। चीनू इधर लेटो, आके लाइट बंद कर दीजिए, सोना है। हाँ, लाइट बंद कर दीजिए, निन्नी है यार। कुरान है, कुरान किताब है, किताब में मना कर लो। अरे फैन ऑफ कर दिया। गाइस अब हम जा रहे हैं सोने, दोपहर 4 बजने वाले हैं और मूवी बहुत तेज़ चल रही है, मतलब आवाज़ बहुत तेज़ है, तो हो सकता है मेरी आवाज़ ना आए, तो मैं जा रही हूँ सोने और मिलती हूँ मैं थोड़ी देर बाद। बर्तन भी मैंने नहीं धुले, हम लोग खा पी के बस चले गए थे हॉस्पिटल चीनू को दिखाने के लिए, क्योंकि चीनू की ना तबीयत सही नहीं थी, 3-4 दिनों से उसको फीवर आ रहा है, तो बस सोचा कि आज दिखा लेते हैं, वरना फिर अंदर अंदर हो जाएगा। वही अब जा रही हूँ सोने। इतना मीठा उनको मत दीजिए, लाइए खा लेते हैं। खट्टा है। कल था रक्षाबंधन, आज मैंने ना 4थी या 5वीं मेरी मिठाई होगी, कल से आज तक मैं, कल तो मैंने ज़्यादा खाई नहीं। खा तो लूँ कम से कम, सोच समझ के डिजाइन किया हुआ तो आगे लगता है मांस पे मत दीजिए ना, इसको नहीं खाएगा, नहीं दे रहा। नहीं हम दे रहे थे ऐसा करके, तो नहीं लिया। हाँ वो आया, सो गया। हाँ। लेकिन